સુરંતમાં આતંકનો માહોલ ઉભો કરનાર કુખ્યાત મનીષ કુકરી ગેંગના મુખ્ય સૂત્રધાર સહિત ત્રણ ખતરનાક ગુનેગારોને સુરત ક્રાઇમ બ્રાન્ચે મધ્યપ્રદેશના દુર્ગમ જંગલ વિસ્તારમાંથી ઝડપી પાડી શહેરમાં રાહતનો શ્વાસ અપાવ્યો છે અગાઉ સુરત અને અમદાવાદ સહિતના શહેરોમાં હત્યા હત્યાનો પ્રયાસ અપહરણ લૂંટ તથા આર્મ્સ એક્ટ જેવા ગંભીર ગુનાઓમાં સંડોવાયેલા આ આરોપીઓ છેલ્લા ઘણા સમયથી ફરાર હતા અને પોલીસની પકડથી બચવા સતત સ્થળાંતર કરતા હતા સુરત ક્રાઇમ બ્રાન્ચના છેલ્લા કેટલાક દિવસોથી માહિતી મળી હતી કે મનીષ કુકરી ગેંગના સભ્યો ગુજરાત બહાર અન્ય રાજ્યમાં છુપાયા છે જેથી ટેકનિકલ

મનીષ કુકરી ગેંગે માત્ર સુરત જ નહીં પરંતુ અમદાવાદ ભરૂચ નવસારી વડોદરા જેવા શહેરોમાં પણ પોતાની જાણીતી હતી સરથાણા વિસ્તારમાં હોટલ વ્હાઇટ હાઉસમાં હોટલ સંચાલક ને માર મારી લૂંટ ચલાવી હતી પોલીસે મનીષ કુકરી મિતેશ ગાબાણી અને ચિરાગ બોરડાની ધરપકડ કરી હતી ત્યારબાદ આ ત્રણેય ને બનાવની જગ્યાએ લઈ જઈ પોલીસે રીકન્સ્ટ્રકશન तारीख सोलह पाँच दो हजार पच्चीस को सरथाना पुलिस स्टेशन में एक एफ आई आर दाखिल हुआ उस, उसमें बी की धारा 109 सौ दो जो कि अटेम्प्ट टू मर्डर है 118 सौ अठारह दो वॉल्ट्री कॉज इन तीन सौ तैतीस हाउस ट्रेस पास इत्यादि और जी पी एट वन के तहत एक केस रजिस्टर हुआ ये एक घटना रात को साढ़े तीन बजे पापा सीताराम चौक के पास हुई होटल में लड़ाई झगड़ा हुआ इसमें टोटल पांच आरोपी थे पहले आरोपी का नाम मनीष कुकरी दूसरे का नाम नितेश कगवानी तीसरे का नाम अनिल ठाकुर राजपूत चौथे का नाम चिराग और पांचवा आशीष और ये पांचों एक लुका तत्व की तरह इधर उधर असामाजिक तत्व करते रहते हैं पहले भी इनके खिलाफ क्राइम रजिस्टर हुआ है इसके लिए हमने सी सर की सूचना और सेक्टर सर की सूचना से हमने अलग अलग टीम्स बनाई और जी सी क्राइम के सूचना से क्राइम की टीम भी इसमें लगी हुई थी और फाइनली क्राइम की टीम को इसमें सक्सेस मिला है और डीसीबी क्राइम और क्राइम ब्रांच के पी ने इन तीन आरोपियों को पांच में से मध्य प्रदेश के पंचमढ़ी से इनको पकड़ा है और अभी अरेस्ट की कार्रवाई अभी जारी है सर पोस्टे पुस्टे में गौरतलब बात यह है कि ये जो लोग हैं इनके ऊपर पहले भी आ, खून खून की कोशिश एक्सटॉर्शन अपहरण माव्यथा लूट और आर्म्स एक्ट के जैसे गुने रजिस्टर्ड हैं और ये एक ऑर्गेनाइज क्राइम नेटवर्क की तरह काम करते हैं और इस केस में क्राइम करने के बाद अपनी धरपकड़ को रोकने के लिए इन्होंने बहुत ट्रैवल किया ये राजस्थान गए उसके बाद पहले अहमदाबाद गए फिर वहाँ से राजस्थान गए फिर महाराष्ट्र में नागपुर सतारा गए और डेली 600 600 किलोमीटर ये 600 700 किलोमीटर ट्रैवल करके अलग अलग जगह पे लोकेशंस पे आ, ये रहते थे और इस पर पुलिस ने हमने क्राइम ब्रांच ने बहुत मेहनत की है क्योंकि ये आ, इनके पास से सात मोबाइल्स चार डोंगल और एक अर्बन क्रूजर व्हीकल बरामद हुई और ये टेक्निकल वर्कआउट करके आई एड्रेस ट्रेस करके हम इस यहाँ तक पहुँचे हैं और इसको अभी हम अरेस्ट की कार्रवाई हम इसको पूरा करेंगे और इसको फिर रिमांड के लिए हम कोर्ट में जाएंगे।